Before going to the moment of inertia, we just revise its basics. What is the moment of inertia, and before moment of inertia, we should know about the angular momentum and angular velocity, or basically angular displacement, etc. I am starting from very beginning. You already know about these things, but for better understanding, it is better to just revise its basic terms. First, we discuss about the angular displacement. It's a very simple, as you know, linear displacement. And similarly, whenever we have a circular motion, and for example, suppose a particle is moving in a circle with radius r, then there is a angular displacement. Okay? Like this, suppose the particle is at point x in the starting, and after some time it goes to at point P. This angle theta is basically angular angle, and this is the basically angular displacement. Okay, now you should know about the angle. We take it in the terms of arc upon radius. R is equal to say s upon r, where s is the arc. This is the basically angle, and we take this angle in radian. Please note this point. We are not using degree. Okay, we are using radian. Okay, in the, whenever we discuss about the angular momentum, the angle must be in radian. And in similar way, suppose there is a change in the angular displacement, you can see in this figure, second figure. Previously, the particle is at point P1, and after some time, say delta t, it moves to point P2. This change in the angle, say this one is theta 1 first and second one theta 2, then this change is basically theta 2 minus theta 1 or delta theta. This is the change in angle, and it can be again find out with the help of arc upon radius. Okay, this is very simple, and you know the total angle around the circle is 360 degree or 2 pi radian. Okay, this is the total arc. Okay, now we comes to its next point, that is angular velocity. Angular velocity is again very simple, as in linear motion. Linear motion we have a velocity, and in angular motion we have a angular velocity denoted by omega. This is rate of change of angle. Simply, d delta theta upon delta t, or d theta upon dt. Right, angular velocity, you know about it, and its unit is radian per second. Right, now we comes to next point, that is angular acceleration. We just revise angular acceleration. What it means, this is the time rate of change of angular velocity. Just like in linear acceleration we have a rate of change of velocity, in this case we have the rate of change of angular velocity, that is angular acceleration, and generally denoted by alpha. Right, and mathematically alpha is given by this one, delta omega upon delta t. Okay, and when the limit delta t is very small, limit goes to zero, then we just denote it d omega upon dt. And if we replace omega by d theta upon dt, then it will become d square theta upon dt. Just like in linear motion, in case of linear motion, we have acceleration a is d square x upon dt, where displacement in terms of x. And in case of angular motion, we have angle theta. That's why this is angular acceleration. Right. Now, relation between angular velocity and linear velocity. It's a very simple. You know theta equal to arc upon radius, s upon r. Then s is simply given by r into theta. When we convert angular displacement theta to linear displacement, we just multiply by r radius. Okay, and as you know, in circular motion there is two components of velocity.
one is called its radial component, and second one is its radial and tangential, right? And we have this one, ds upon dt is equal to v, and v equal to r omega, and v comes to like this. This one is the actual thing, okay? The tangential component is dv upon theta, sorry, dt, dv upon dt, right? It's in the direction of its tangent. That's why this is called tangential component. And second one is angular acceleration of the body as whole. Okay, this component is d omega upon dt, that is alpha. And again, the relation of linear acceleration and angular acceleration is a equal to r omega. You should know this simple relation. And next we have a torque. Torque is again is used in the angular motion. Whenever we have an angular motion like this, suppose this one is a body, okay, and this one is the axis, and this body is rotating about this axis like this, okay, axis of rotation. And then we find out the torque. Torque is nothing but the product of force and its perpendicular distance, okay, like this. Tau is equal to r cross f, okay. It is again a vector quantity and given by r in cross f. Okay, now comes to our final topic, that is moment of inertia. We now devise about the angular motion, and now what about the moment of inertia? Okay, in the angular motion, suppose a body is rotating about any axis, okay, in rotational motion, then what happen? There is a tendency of the body to remain its position of rotation. Okay, just like in inertia, in case of Newton's law, we know inertia, a body remains in its state of motion till external force is applied or it opposes the external changes. Okay, simply we can say ki yadi koi body मोशन में है तो अपनी टेंडेंसी मेंटेन करना चाहेगी, उस पर कोई चेंज नहीं करना चाहेगी, इसको ही हम इनर्शिया बोलते हैं, राइट? एंड इन केस इन सिमिलर वे व्हेन ए बॉडी इज मूविंग और रोटेटिंग अबाउट एक्सिस, देन द प्रॉपर्टी ऑफ बॉडी बाय वर्च्यू ऑफ विच इट पजेस एनी चेंज इन इट्स स्टेट ऑफ रोटेशन अबाउट एक्सिस इज कॉल्ड मोमेंट ऑफ इनर्शिया, राइट? सिंपली हम कह सकते हैं मोमेंट ऑफ इनर्जिया वो टेंडेंसी है किसी भी रोटेशनल बॉडी की जिससे वो अपनी रोटेशन की स्टेट को मेंटेन रखना चाहता है, वो उसको चेंज नहीं करना चाहता है कोई भी बॉडी, राइट? तो ये आपका कहलाता है मोमेंट ऑफ इनर्जिया, ओके? नाउ मोमेंट ऑफ इनर्जिया, मैथमेटिकली मोमेंट ऑफ इनर्जिया इज गिवन बाई आई इक्वल टू एम आर स्क्वायर, वेरी सिंपल, where m is the mass, r is the distance of that particular point from the axis, right? So moment of inertia is given by mr square, right? This is the case when the mass is concentrated at a point r distance from the axis, theek hai? But what happens when we have a distribution of masses, bahut sara mass hai kisi body mein, डिफरेंट पॉइंट पे वो कंसंट्रेट है, तो फाइनली व्हाट हैपेंस इन दैट केस, वी विल फाइंड आउट द समीशन ऑफ ऑल द मोमेंट ऑफ इनर्शिया, राइट? जैसे एम वन मास आपका आर वन पॉइंट पे है, सेकेंड पॉइंट आर टू है जहां पर एम टू मास कंसंट्रेट है, सिमिलरली एम थ्री एट द पॉइंट आर थ्री एंड सो ऑन, ओके? सपोज वी हैव अ डिस्क और अ रिंग, तो उसके पॉइंट मासेज हम कंसिडर कर देंगे, बहुत सारे लार्ज नंबर ऑफ पॉइंट मासेज होंगे और उसको हम कंसिडर करेंगे आर वन आर टू आर थ्री डिस्टेंस पर, एक्सेस से जहाँ पर भी है, राइट? तो हम हर पॉइंट का इंडिविजुअल मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालते हैं और फाइनली उसका समीशन कर देते हैं लाइक दिस, ओके? एंड सिंपली डिनोटेड बाई आई इक्वल टू सिग्मा आर स्क्वायर,
okay, where m is the mass, r is the again radius, and sigma denotes its summation. Okay, now just compare the linear and angular variables of a body or rotational body. ठीक है, very simple, we know linear displacement s से दिनाते हैं हम denote करते हैं, okay, and the angular displacement is theta, and linear velocity ds upon dt, angular velocity d theta upon dt. Similarly, linear acceleration dv upon dt or d square s upon dt square, and in case of angular motion, it becomes angular acceleration alpha d omega upon dt d square theta upon dt square. Now, in case of linear motion, we have a mass, we show inertia, and in case of moment of angular motion, we have a moment of inertia. सिमिलर टू दी मास इन लीनियर मोशन. ओके, लीनियर मोशन में हम मास की जो बात कर रहे हैं, वही चीज हम एंगुलर मोशन में मास के बजाय मोमेंट ऑफ इनर्शिया की कर दे रहे हैं. ठीक है, मास इसमें ऑलरेडी इंक्लूड है, बट इसके साथ आर स्क्वायर का एक टर्म और हमारा एड हो जाता है. बेसिकली दोनों चीजें, मास हो या मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो, इनर्शिया की प्रॉपर्टी को ही शो करते हैं. राइट, नाउ फोर्स एफ यू नो, एंड हियर वी हैव अ टॉर्क. Not simple force. Force, you know, rate of change of acceleration to mass. But in case of angular motion, we generally used torque. Torque is we already discussed R cross है. Just forces में include है. बस उसके साथ R के साथ आपने ये cross product और include कर दिया है. तो ये हो जाता है torque. Okay. Similarly, we have a work F dot S, force into displacement. But in case of angular motion, we have a work given by tau into theta, right? Where tau is again torque and theta is angular displacement. Right, now we know the linear momentum. Very simple, हमने 12th से भी पढ़ते आए हैं. M cross v, mass into velocity. But in case of angular motion, we have angular momentum given by I omega. ठीक है, I product to omega. Or simply, this is simply we can say moment of momentum. J is given by P cross R, right? यदि आप linear momentum का R के साथ cross product ले लेते हैं, that will gives J angular momentum. Angular momentum is again defined as the moment of momentum, right? Next we have a kinetic energy. Very simple again, in case of linear motion, kinetic energy is given by half mv square. But in case of angular motion, we have kinetic energy 1 by 2 I omega square, right? I omega square, where I is moment of inertia, omega is angular velocity. And this one, last three are the law, Newton's law of motion, thus similar to each other, v equal to u plus at, s equal to ut plus half at square, v square equal to u square plus 2as. And in case of angular motion, we have simply angular velocity omega equal to again omega 0 plus alpha t, and angular displacement theta is given by omega 0 t into half alpha t square, and omega square equal to omega 0 square plus 2 alpha theta. These are the basically comparison between linear and angular motions. इतना आपको क्लियर हो जाएगा तो हम आगे को जब फ्लाई व्हील का एक्सपेरिमेंट करेंगे तो थोड़ा हमें आसानी होगी कि समझने में कि हम क्या कर रहे हैं, किस टर्म की क्या मीनिंग है, कौन सा टर्म कहाँ से अराइज हुआ है. यदि हम सीधे उसमें चले जाएं फॉर्मूला में तो आप लोगों को हो सकता है थोड़ी दिक्कत हो, लेकिन अब आप लोगों को क्लियर होना चाहिए कि व्हेनेवर वी हैव एंगुलर मोशन, द काइनेटिक एनर्जी इज गिवन बाय के इक्वल टू हाफ ओमेगा स्क्वायर, राइट, and J is given by this one, W is given by, work is given by this one. Okay, now comes to our experimental part of flywheel, right? Okay, now the object, what is the object of our experiment? We are justly find out the moment of a flywheel. Okay,
फ्लाई व्हील क्या होता है, यहाँ पर एक आपको पिक्चर थोड़ा दिखाते हैं, ठीक है। दिस वन इज अ फ्लाई व्हील, ओके। फ्लाई व्हील इज अ सर्कुलर बॉडी इन विच द मैक्सिमम मास इज कंसंट्रेट ऑन इट्स कॉर्नर, राइट। जो मास होगा वो इसका जो मैक्सिमम मास है वो कहाँ पर कंसंट्रेट होता है, इसके कॉर्नर्स पे, जो इसका बाहर का सरफेस है वहाँ पर कंसंट्रेट होता है। क्यों होता है? फॉर गिविंग द मैक्सिमम मोमेंट ऑफ इनर्शिया, राइट। यदि ये डिस्टेंस आपकी मैक्सिमम हो जाएगी, राइट, आर ज़्यादा हो जाएगा, तो नेचुरली इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी ज़्यादा हो जाएगा, राइट। और यदि हम इसको फ्लैट बॉडी लेते हैं तो नेचुरली इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम हो जाता है, बिकॉज द मास इज कंसंट्रेट ऑन द डिस्क ऑल्सो, ओके। दिस वन इज अ फ्लाई व्हील। फ्लाई व्हील का एप्लीकेशन क्या है? सपोज व्हीकल वगैरह में हम लोग यूज़ करते हैं, कार वगैरह में जब इंजन स्टार्ट हो जाता है, तो बेसिकली स्टार्टिंग होने के बाद उसको एक कंटिन्यूस रोटेशन में, या इंजन को एक रोटेशन मेंटेन करने के लिए हम क्या करते हैं, एक फ्लाई व्हील का यूज करते हैं, ताकि सपोज इंजन किसी वक्त पावर सप्लाई ना कर रहा हो किसी इंस्टेंट में, तो उसके बावजूद भी इंजन हमारा फ्लाई व्हील की हेल्प से घूमता ही रहेगा, राइट। हमारा व्हीकल बंद नहीं होगा। सपोज फ्लाई व्हील यूज न किया जाए कार में, तो हो सकता है कि हमारा इंजन बंद होते ही किसी भी छोटे स्टैंड के लिए यदि फ्यूल नहीं मिल रहा है तो इंजन बंद हो जाएगा, गाड़ी आपकी बंद हो जाएगी। बट फ्लाई व्हील होगा तो फ्लाई व्हील की टेंडेंसी होगी सर्कुलर मोशन को मेंटेन करने के लिए, तो जो टॉर्क जनरेट होगा इंजन से उसकी वजह से फ्लाई व्हील एक बार घूम गया तो किसी स्टैंड इंजन से पावर नहीं भी मिलेगी, तो हमारा जो इंजन है उसका फ्लाई व्हील है या तो टायर के साथ उसकी असेंबली है वो घूमती ही रहेगी। बेसिक एप्लीकेशन इसका फ्लाई व्हील का मोटर या व्हीकल वगैरह में होता है। आपने सुना भी होगा कई बार कि फ्लाई व्हील खराब हो गया है, फ्लाई व्हील टूट गया है, ये भी एक एस्पेक्ट है, ओके। तो ये आपका सिंपल सा फिगर है। दिस वन इज एक्सल है जिसपे टोटल इसका मास कंसंट्रेट होगा। ये दो आप इसके सपोर्ट हैं, राइट, इसमें ये टिका हुआ है और ये रोटेट कर सकता है अबाउट इट्स एक्सेस। इसके एक्सेस के अबाउट जब ये रोटेट करेगा तो हम इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया फाइंड आउट करना है, ये हमारा टास्क, राइट। अब हम इसमें कौन सी टेक्निक यूज करेंगे वो हम देखते हैं, ठीक है। इसमें हम लोग एक मास की असेंबली लगी हुई है, ये हुक है और ये एक थ्रेड है, स्ट्रिंग हमने इस पे जो एक्सल है इस पे रोल कर रखी है, राइट, इसमें दिखाई दे रहा है, और फाइनली इसको हमने इस पे हैंग कर रखा है इस मास को। ये मास जो है हम इसको आगे बात करेंगे, 100-200 या 300 ग्राम मास लेते हैं, मास को इस पॉइंट पे हैंग कर देते हैं, राइट। उसके बाद क्या होगा, ये मास जो ही आपने यहाँ पर सपोज मास को अटैच करके छोड़ दिया है, देन व्हाट हैपन ड्यू टू ग्रेविटी, ये मास नीचे को आएगा, ओके। और जो ही नीचे को आएगा, ठीक है, उसके साथ साथ आपका फ्लाई व्हील भी रोटेट करने लगेगा। होगा क्या, यहाँ पर जब ये मास आपका इस पोजीशन में है तो इस सिस्टम के पास अपनी टोटल नेट पोटेंशियल एनर्जी है, हियर इज अ नेट पोटेंशियल एनर्जी ऑफ दिस मास। नाउ व्हाट हैपन व्हेन वी फ्री दिस मास गोज टू डाउनवर्ड एंड इट्स पोटेंशियल एनर्जी ग्रेजुअली डिक्रीजेस, ओके। इसकी जो पोटेंशियल एनर्जी है कहाँ जाएगी, एक तो इसकी काइनेटिक एनर्जी में जाएगी, राइट, और तो कुछ काइनेटिक एनर्जी कहाँ, ये सॉरी पोटेंशियल एनर्जी इसको रोटेट करने में यूज हो, तो इसी टेक्निक को हम यूज करके हम इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। व्हाट इज द टेक्निक, यूज ऑफ दिस पोटेंशियल एनर्जी, ओके। इस पोटेंशियल एनर्जी को हम यूज कर रहे हैं जो इस मास पे हैंग कर रखी है, वो कहाँ यूज हो रही है, एक तो इसको रोटेट करने में और दूसरा अपनी काइनेटिक एनर्जी को स्पेंड करने में, और तीसरा इसमें यदि कोई फ्रैक्शन है घूमने में, फ्रैक्शनल फोर्स लग रहे हैं तो उसको ओवरकम करने में, राइट। तो ये है, अब हम इसकी थोड़ा थ्योरी की बात करते हैं, आपने थोड़ा फिगर इसका क्लियर हो गया होगा, और यदि किसी को कोई डाउट है तो आप प्लीज अपना हैंड रेज कीजिएगा और आपको अनम्यूट कर लेंगे तो आप इसको और बेटर समझ पाएंगे। कहीं पर भी कोई डाउट होता है तो आप बीच में भी आप पूछ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। ज़्यादा स्टूडेंट में पॉसिबिलिटी कम है, लेकिन कम स्टूडेंट हैं तो हम इसको डिस्कस कर सकते हैं, ओके। नाउ थ्योरी हमने बात कर ली थी, व्हाट इज मोमेंट ऑफ इनर्शिया, अभी जस्ट हमने बात कर ली है, ठीक है, सिग्मा एम आर स्क्वायर, ओके।
डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ऑल मासेस, उसका डिस्टेंस से स्क्वायर से प्रोडक्ट करके समीशन कर देते हैं सिग्मा एम आर स्क्वायर। ओके, एक और टर्म हम इसमें एंगुलर मोशन में हम लोग बात करते हैं, डेट इज रेडियस ऑफ गायरेशन। रेडियस ऑफ गायरेशन क्या होता है? इट्स अ वेरी सिंपल, सपोज वी हैव अ बॉडी इन विच डिफरेंट मासेज m1, m2, m3 आर distributed at distance r1, r2, r3 and so on. Okay, and moment of inertia is given by mr square. Suppose आपके पास कोई disk है, तो disk में जितने भी points हैं, point masses हैं, उनका उसके axis से distance के square से product ले लेते हैं, तो आपका ये निकल आता है. Suppose we consider the whole mass is concentrated at a point m, at a distance से capital r. ठीक है, तो तब क्या, सॉरी के से दिखा रखा है, के पॉइंट डिस्टेंस पे यदि हम ये मान लें कि सारा मास, डिस्क का सारा मास हमारा पॉइंट के पर कंसंट्रेट हो गया, देन व्हाट हैपेंस, द मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज गिवन बाय एम के स्क्वायर। ये जो टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ रहा है, ठीक है, डिफरेंट डिस्ट्रीब्यूशन के अकॉर्डिंग, वो हो जा रहा है एम के स्क्वायर, राइट, k square. Now this distance k is called radius of gyration. Simple सी बात सिर्फ इतनी है कि total mass हमारा k distance पे concentrated हो गया है उस body का, right? तो यदि total mass हमने उस particular point पे assume कर लिया है, तो moment of inertia naturally कितना हो जाएगा, m into k square, right? तो ये जो point distance, जो point होगा, इसकी जो distance होगी axis से, this is called radius of gyration, right? Now these are some example of moment of inertia. You know, simple, जो आपके पास circular, if you have a simpler, simple ring of mass m, then moment of inertia given by it's m r square, where r is the radius of that ring. Okay, and in second case we have a circular disk. If we have a circular disk, then what happens? The moment of inertia is given by half m r square. Right, now what happens, the moment of inertia becomes half of its previous value. This is due to distribution of masses throughout the disk. Okay, this case mein aapka jo first case hai, total mass aapka corners pe ya circle ke ring pe concentrated tha, is pe full body mein hai to naturally kam ho jayega, half ho jata hai. Aur yadi hum lamina ki baat kare to that is I equal to 1 by 12 a square b square, where a and b are sides, and in case of sphere, yadi hum ek sphere le lein, uska moment of inertia find out karte hain about its radius. Koi ek radius le lein, iske radius ke along hum uska moment of inertia yadi find out karte hain, it will be half m r square, right? Okay, is just for example, we, this is not part, ye jo example hai, this is not the part of experiment, just for the understanding of moment of inertia, right? Now moment of inertia of flywheel, okay, again here is a definition. Flywheel is nothing but a heavy circular disc fitted with a strong axis axle. This wheel is designed in such a way that the mass distributed is mostly at the corners. ठीक है, जैसा अभी हमने डिस्कस किया है, the mass is distributed mostly at its corner. Okay, now come to its theory part, technique. जैसे अभी हमने बात किया, तो होता क्या है, अभी हमने फिगर में देखा था कि मैंने आपको डिस्कस भी किया था कि मास हमने क्या कर लिया है, एक m मास ले लिया है जो हैंग करा हुआ है उस पे, right? This mass is hang on the, एक बार और फिगर देखते हैं, क्लियर हो जाएगा, ये है, ये स्मॉल m मास है, इसको हमने एक थ्रेड की हेल्प से इस पे हैंग कर दिया है, राइट, और जो ही हम इसकी टेंडेंसी होगी कि धीरे धीरे ये नीचे को जाएगा, ओके, और ये स्ट्रिंग यहाँ से खुलता जाएगा और फाइनली ये नीचे ग्राउंड पे फॉल कर जाएगा, ठीक है, कब फॉल करेगा, इसके लास्ट में यहाँ पर एक पिन होता है, अभी मैं आपको दिखाऊंगा दूसरे फिगर में, ये यहाँ से जो ही नीचे पहुंचेगा यहाँ से डिटैच हो जाएगा, राइट। अब ड्यूरिंग दिस मोशन व्हाट इज हैपनिंग, यस दिस वन,
जब मास नीचे को आपका जा रहा है टुवर्ड्स ग्राउंड, तो क्या होगा, इसके पास जो मास है इट हैज अ पोटेंशियल एनर्जी एम जी एच, राइट, वेर एच इज द हाइट ऑफ दैट मास फ्रॉम द ग्राउंड, और वी कैन से सिंपली द हाइट ऑफ द फ्लाई व्हील एक्सल फ्रॉम द ग्राउंड। उस हाइट पे आपने जो एक्सल है वहां पर की हाइट पे आपने मास को हैंग कर रखा है, तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी एम जी एच। ओके, नाउ व्हेन दिस मास गोस डाउनवर्ड्स टुवर्ड्स ग्राउंड, देन व्हाट हैपन, दिस पोटेंशियल एनर्जी इज स्पेंट ऑन काइनेटिक एनर्जी ऑफ दिस मास हाफ एम वी स्क्वायर, राइट। जो जो नीचे को जाएगा मास, आपका उस मास की काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज करते जाएगी, एंड एट अ टाइम से एम वी स्क्वायर उसकी एनर्जी है। ओके, और तो इसमें ये फ्लाई व्हील में मास हमने हैंग कर लिया है, सपोज 50 के तीन मासेज इसमें हैं, आपको देख पा रहे होंगे, तो 150 ग्राम इस पे मास हमने ले लिया है। ओके, इसको एक थ्रेड की हेल्प से हमने इसके एक्सेल पे बांध दिया है, या यहाँ पर हमने इसको हैंग कर दिया है, राइट। अभी ये कंडीशन है, हमने फ्लाई व्हील को अपने आप से रोक रखा है। ओके, जो ही हम हाथ हटाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये धीरे धीरे ये मास ग्रेविटी की वजह से नीचे जाएगा, इसकी जो पोटेंशियल एनर्जी है इसकी वजह से ये नीचे को जाएगा और वो इसको रोटेट करेगा। ओके, और नीचे जाने के बाद ये मास हमारा फाइनली यहाँ से डिटैच हो जाएगा, राइट। और हमें क्या करना है, हमें दो यहाँ पर को रीडिंग लेनी है। फर्स्ट हमारी रीडिंग होगी N1, नंबर ऑफ टर्न बिफोर मास डिटैच। ये मास फाइनली जब यहाँ से डिटैच होगा, उससे पहले हम एक रीडिंग लेते हैं M1, कि कितने नंबर्स ये रोटेट करेगा, और मास डिटैच होने के बाद भी ये रोटेट करता रहेगा। तो आफ्टर डिटैचमेंट जो हमारे नंबर ऑफ रोटेशन होंगे, डेट इज N2, हमें N1 और N2 फाइंड आउट करने हैं, राइट। और N2 रोटेशन में जो टाइम लगेगा उसको भी हमें फाइंड आउट करना है, राइट। बेसिकली हमारे पास तीन रीडिंग्स लेनी है। आप इसको थोड़ा पॉइंट को समझने की कोशिश करें, एक तो ये मास के डिटैच होने से पहले कितने रोटेशन लिया, दैट इज N। सेकंड, मास डिटैच होने से रुकने तक कितनी रोटेशन लेगा, दैट इज N2। और N2 रोटेशन में कितना टाइम ले रहा है, दैट इज टाइम आफ्टर द मास डिटैच फ्रॉम द एक्सल टू व्हेन द एक्सल विल कम इन टू रेस्ट पोजिशन। देखिए इसको थोड़ा आगे बढ़ाते हैं, लाइक दिस, ये हम इसको छोड़ लें, सिंपली लाइक दिस, ये हमारा मास उलता जाएगा, और ये अब डिटैच हो जाएगा, ये डिटैच हो गया है। डिटैच होने के बाद जो ये रोटेशन चल रहे हैं ये आपको फाइंड आउट करने हैं। डिटैच होते ही आप स्टॉपवॉच, यू जस्ट स्टार्ट स्टॉपवॉच की हेल्प से डिटैच होने की आप टाइम ले लेंगे, और जब एक्सल रुकेगा तब तक का आपको टाइम नोट करना है, डेट इज टाइम टी। अब ये देखिए चलता जा रहा है, आप टाइम नोट करेंगे और रोटेशन काउंट करते रहेंगे। यहाँ पर एक काउंटिंग के लिए, सपोर्टिंग के लिए ये यहाँ पर रुक गया है, तो ये आपने टाइम भी नोट कर लिया और N1 N2 भी नोट कर लिए। ओके, नाउ कम अगेन टू एक्सपेरिमेंट। ओके, तो आपने N1 रोटेशंस क्या हैं, दिस वन इज द N1 रोटेशन, डिटैच होने से पहले की बात हो रही है, तो एक रोटेशन में जितनी एनर्जी स्पेंड कर रहा है फ्लाई व्हील, दैट इज F। ओके, लिखा भी होगा, F इज द फ्रैक्शनल एनर्जी लॉस पर यूनिट रोटेशन ऑफ फ्लाई व्हील। ओके, एक रोटेशन करने में सपोज कुछ एनर्जी स्पेंड हो रही है या यूज हो रही है, दैट इज F, और यदि उसने डिटैच होने से पहले N1 रोटेशन लिए हैं, तो दिस इज द टोटल एनर्जी यूज्ड फॉर ओवरकम द फ्रैक्शन फोर्स, राइट। इतनी एनर्जी वहां यूज हो गई है, ये काइनेटिक एनर्जी और ये काइनेटिक एनर्जी ऑफ द मास। ओके, नाउ N1 इज द नंबर ऑफ रोटेशन कंप्लीटेड बाय द फ्लाई व्हील बिफोर मास अटैच।
Okay, now what happens? After some time, the flywheel comes into rest. Okay, यहाँ पर आप थोड़ा इसको नोट कीजिए, एक और पॉइंट है. Even after the string has left the axle, the flywheel continue to its rotation. Its angular velocity would decrease gradually and comes to at a rest. Okay, finally उसकी kinetic energy किसमें आ जा रही है, rest में आ जाएगी और zero हो जाएगी. ठीक है, इफ एन टू इज द नंबर ऑफ रोटेशन मेड बाई द फ्लाईव्हील आफ्टर द स्ट्रिंग लेफ्ट फ्रॉम द एक्सल, देन वी हैव एन टू एफ इज इक्वल टू हाफ आई ओमेगा स्क्वायर. ओके, व्हाट इट मीन, जब एक्सल रोटेशन में था, इट हैज एनर्जी हाफ एम ओमेगा स्क्वायर, मास डिटैच हुआ. ओके, लेकिन डिटैचमेंट के टाइम एक्सल के पास, फ्लाईव्हील के पास आई ओमेगा स्क्वायर एनर्जी अवेलेबल है. ओके, अब ये एनर्जी कहाँ स्पेंड होगी, आपके इसको रेस्ट में लाने के लिए, फ्रिक्शन में. ओके, एन टू एफ ये क्या है, न एनर्जी स्पेंड इन द फ्रिक्शन फोर्स, ओवरकम द फ्रिक्शन, इस फ्रिक्शन में हमारी ये एनर्जी यूज हो जाएगी. राइट, ये एनर्जी कहाँ यूज हो जाएगी, इस फ्लाईव्हील को रेस्ट में लाने के लिए. ओके, एक राउंड में एफ होती है और मास के डिटैच होने के बाद एन टू राउंड लगे हैं, तो टोटल एनर्जी हो जाएगी एन टू एफ. राइट, एन टू एफ इज इक्वल टू नथिंग बट हाफ आई ओमेगा स्क्वायर. राइट, बाय यूजिंग दिस रिलेशन वी कैन फाइंड आउट एफ, ओके, विच इज 1 by 2 n 2 I omega square. Okay, you find out F from this relation. Put this value in the equation 1 and by substituting this value, we will get this relation mgh is equal to half I r square omega square plus half I omega square plus n 1 into 1 by 2 n 2 into I omega square. This is nothing but the value after putting the value of F1 in the equation 1, and finally we have simple mathematics हम लोग use करेंगे, and by using simple mathematics we have a formula I equal to 2 mgh minus mr square omega square upon omega square plus half n1 upon n2. Right, तो यहाँ से हमारे इस relation से हमारे पास क्या आ गया formula I 2 mgh minus mr square omega square upon omega square 1 plus n1 upon n2. We already discussed what it means, where m is the mass hang on the string, small m, right? इसका मास है जो हमने उस पे हैंग करा हुआ है, जो पोटेंशियल एनर्जी प्रोवाइड कर रहा है फ्लाईव्हील को. ओके, h इज द हाइट ऑफ दैट मास फ्रॉम द ग्राउंड. ठीक है, और वी कैन से दिस इज नथिंग बट द लेंथ ऑफ थ्रेड, जो हमने धागा ले रखा है, जो स्ट्रिंग है उसकी जो लेंथ है, डेट इज एच. राइट, एच को यूज कर रहे हैं, यही हमें इस साइड पे हमें पोटेंशियल एनर्जी अवेलेबल हो रही है. ओके, एंड दिस आर इज द रेडियस ऑफ द एक्सल ऑफ फ्लाईव्हील, जो फ्लाईव्हील का एक्सल है, जो एक रॉड सी दिख रही थी उसका रेडियस है आर. ओके, एंड ओमेगा इज एंगुलर मोमेंटम ऑफ द फ्लाईव्हील, तो फ्लाईव्हील का एंगुलर मोमेंटम है एक्सल का, उसकी वैल्यू है. ओके, नाउ इसी रिलेशन को हम यूज करेंगे. फर्स्ट वी फाइंड आउट ओमेगा. ओमेगा के लिए वी हैव अ वेरी सिंपल टेक्निक. इफ टी इज द टाइम टेकन बाय द फ्लाईव्हील टू कम टू रेस्ट, ओके, आफ्टर द डिटैचमेंट ऑफ मास, दैट व्हाट हैपन ड्यूरिंग दिस टाइम इंटरवल, द एंगुलर वेलोसिटी वेरीज फ्रॉम ओमेगा टू जीरो. राइट, जब मास डिटैच हो रहा है उस वक्त एंगुलर मोमेंट, एंगुलर वेलोसिटी हमारी ओमेगा है, और जब फ्लाईव्हील रुक जा रहा है उस वक्त हमारी जीरो है. तो व्हाट इट मीन, तो हम उसकी एवरेज एंगुलर वेलोसिटी ले सकते हैं ओमेगा टू जीरो, मैक्सिमम प्लस मिनिमम डिवाइडेड बाय टू, दैट इज ओमेगा बाय. राइट, तो एवरेज वेलोसिटी हमने कितनी काउंट कर ली है, ओमेगा बाय टू इज इक्वल नथिंग बट टू पाई एन टू अपॉन टी. ओके, ओमेगा इज 2 पाई एन टू अपॉन टी. राइट, 2 पाई एक रोटेशन में 2 पाई आपका एंगल बनता है, एन टू रोटेशन है तो 2 पाई एन टू हो जाएगा, एंड टोटल टाइम टेकन इन दीज रोटेशन इज टी, तो नेचुरली दिस वन इज इक्वल टू ओमेगा बाई टी.
omega by 2 is equal to this one, and we can find out omega from here. Omega is equal to 4 pi n2 upon t, right? और ये यहाँ से हम लोग हमारे पास वी हैव एन टू टी ओमेगा कैलकुलेट कर लेंगे और फाइनली हमारे पास आई कैलकुलेट कर लेंगे, राइट। ये चीजें आपको मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर दी है। एम इज मास है, हाइट उसकी है, हाइट फ्रॉम वेयर द मास फॉल्स ये है एच, या लेंथ ऑफ स्ट्रिंग भी कह सकते हैं इसको हम, ठीक है, टू पाई आर इंटू एन वन। हाँ, यहाँ पर प्लीज नोट दिस पॉइंट, this height or the length of thread is given by 2 pi r into n2, 2 pi r actually जो एक्सल का रेडियस है r, तो एक राउंड लेने में उसको 2 pi r का डिस्टेंस कवर होगा, और n1 यदि राउंड लेता है थ्रेड जब डिटैच होगा स्टार्टिंग पॉइंट से डिटैच होने तक, तो कितना रोटेशन कर रहा है 2 pi r, तो ये कितना होगा 2 पाई आर इंटू एन कर देंगे तो आपका लेंथ ऑफ थ्रेड या हाइट निकल आएगी, राइट। ओमेगा वी ऑलरेडी डिस्कस, एंड फाइनली एन वन नंबर ऑफ रेवोल्यूशन बिफोर मास डिटैच, एंड एन टू आफ्टर डिटैचमेंट ऑफ मास नंबर ऑफ रोटेशन हो जाएंगे, एच इज दिस वन लेंथ ऑफ स्ट्रिंग, ओके। इतनी सब चीजें हो गई हैं, तो सिंपली अब आपके पास कुछ नहीं बचा, दिस इज द प्रोसीजर जो ऑलरेडी काफी हद तक डिस्कस हो चुकी है, राइट। ये आपका फ्लाई व्हील है, ठीक है, यहाँ पर जो होल दिख रहा है यहाँ पर हम एक पिन की हेल्प से मास को अटैच कर देते हैं, इस पे रोल करके एक्सल पे रोल करेंगे और इस पे डिटैच कर देंगे, राइट। तो जब वो मास, जब आप इसको यहाँ से फ्री करेंगे तो नेचुरली उसका अपनी पोटेंशियल एनर्जी की वजह से नीचे को जाएगा और ये रोटेट करेगा, ओके। जब वो मास नीचे को जाएगा टुवर्ड्स ग्राउंड, इट प्रोवाइड्स kinetic energy to this flywheel and energy required for overcoming the friction, okay, and its own kinetic energy. और यहाँ से हम number of rotation, ये आप counter सा बना रहता है एक reading के लिए, number of rotation before mass, detachment of mass and number of rotation after the detachment of mass करके आप ये find out कर सकते हैं, right? ये एक simple figure है, ये आपको जो the apparatus required, this is very simple, this is the masses, 100 ग्राम मैसेज, 100, 200, 300, आप डिफरेंट टाइप से ले सकते हैं। इन फर्स्ट वी कैन यूज 100 ग्राम मास, फाइंड अटैच दिस मास ऑन द एक्सल ऑफ फ्लाई व्हील एंड फाइंड आउट द एन वन एन टू एंड टाइम पीरियड। फॉर टाइम पीरियड वी हैव अ स्टॉप वॉच, सिंपली व्हेन मास डिटैच फ्रॉम द एक्सल स्टार्ट दिस स्टॉप वॉच एंड फाइंड आउट द टाइम अंटिल द फ्लाई व्हील come into test, right? ये वही figure है जो आपने देखा था, इस तरीके से mass detach होगा, okay? अब observation है, very simple, you have to find out its first, you will find out the diameter of radius of axle, जो small r आ रहा था, आपने formula में देखा होगा, this one R, ठीक है, R जो यहाँ पर आ रहा है, R is nothing but the radius of axle, यहाँ से देख लेते हैं, फिगर से ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। Yes, ये जो axle है, this is axle, इसकी रेडियस आपको फाइंड आउट करनी है। How you will find out? By the help of vernier calipers. आप vernier calipers लें, उसको इसमें लगाएं, तो आपको डायमीटर इसका कैलकुलेट कर लेंगे, एंड देन जस्ट हाफ द डायमीटर यू विल गेट दी रेडियस ऑफ एक्सल, ओके। रेडियस ऑफ एक्सल एक रीडिंग हमने ले रखी है, आप देख लीजिए, ओके। डी वन एक थ्री टाइम्स हम लोग रीडिंग्स लेके उसका मीन ले लेते हैं फॉर बेटर एक्यूरेसी, एक रीडिंग यहाँ पर ले रखी है। तो आपने वर्नियर कैलिपर्स का भी यूज़ किया हो तो इट्स मेन स्केल एंड वर्नियर स्केल, मेन स्केल रीडिंग जो होती है एम एस आर, ये सीधे सीधे हम लोग उस पर जो पॉइंटर बनाया उससे नोट कर लेते हैं। वर्नियर स्केल रीडिंग में हम उसके लीस्ट काउंट या वर्नियर कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो ये जो आपको एक्सपेरिमेंट दिख रहा है, एक्सपेरिमेंट सेटअप, फॉर दिस वन वी हैव अ डायमीटर ऑफ इट्स एक्सल इज गिवन बाय 2.96 सेंटीमीटर, ओके। और सेकंड रीडिंग, थर्ड रीडिंग आप ले सकते हैं, ठीक है। ये लैब टू लैब थोड़ा वेरी कर सकता है कि किस लैब में किस साइज का फ्लाई व्हील लगा हुआ है और उसका एक्सल
का डायमीटर कितना है, तो ये थोड़ा आपका वेरी करेगा, राइट। तो फॉर दिस वन वी हैव दिस एक रीडिंग ले रखी, राइट, हमने यहाँ से रेडियस इसकी फाइंड आउट कर लिया। ओके, सेकंड वन कम्स टू ऑब्जर्वेशन टेबल। आपको ऑब्जर्वेशन टेबल बनानी है लाइक दिस। ओके, सपोज यू आर टेकिंग थ्री मासेस, 100 ग्राम, फर्स्ट माप 100 ग्राम से निकालेंगे, ओके, देन 150 ग्राम, 200 ग्राम, और इट मे बी 300, 400, डिपेंड्स ऑन द अवेलेबिलिटी ऑफ मासेस। ओके, नाउ यू हैव टू फाइंड आउट नंबर ऑफ रिवोल्यूशन N1 before detachment of mass, okay, and you know it remains fixed, क्योंकि आपकी जो length है, length of thread, so string की length है, it remains fixed, okay, हर बार same round ही लेगी, axle पे भी आप उसको roll कर लेंगे, तो कितनी ही बार आप उसको detach करें, तो आपका जो number of rotations before the detachment of mass होगा, वो 10 ही रहेगा, right, 10, 10, 10, All times 10, और लेकिन after revolution, जब आपका mass detach हो जाएगा, उसके बाद के जो आपके number of revolutions हैं, it changes, depends on the mass. हम तो 100 gram के लिए बात कर रहे हैं पहले, 100 gram का हमने mass use करा, तो suppose 10 उसने revolution लिए before the detachment of mass, और after the detachment of mass, it gives 17 rotation, okay, and ये जो rotation कब है, जो ही mass detach हो रहा है, उसके बाद से रुकने तक के जो रोटेशन है, दैट इज N2, राइट। फाइनली टाइम टी, ओके, टाइम टी इज नथिंग बट द टाइम टेकन इन द N2 रिवोल्यूशन। N2 रिवोल्यूशन में आपके सॉरी इतना टाइम लग रहा है, 35 सेकेंड, 37 सेकेंड, और इसका एवरेज ले लेंगे 36 सेकेंड। कि हम दो तीन रीडिंग लेते हैं, फर्स्ट रीडिंग, सेकंड रीडिंग और मीन ले लिया, N1 के लिए, N2 के लिए भी फर्स्ट रीडिंग, सेकंड रीडिंग और मीन ले लिया, राइट। टाइम के लिए भी फर्स्ट टाइम रीडिंग ली, सेकंड रीडिंग ली और उसका मीन ले लिया। ओके, दिस इज द रीडिंग फॉर 100 ग्राम मास। आपके पास मास है, N1 है, N2 है, T है, ओके। नाउ एवरेज वेलोसिटी ऑफ 100 ग्राम मास, ओमेगा 1 ऑफ 100 ग्राम के लिए हम कैलकुलेट कर रहे हैं सपोज, तो 4 pi N2/T, अभी हमने भी जस्ट डिराइव दिस रिलेशन, तो आपने इसकी वैल्यूज पुट करी, इट विल कम्स 5.93 रेडियस पर सेकेंड, राइट। दिस वन इज ओमेगा 1, एंगुलर वेलोसिटी फॉर द 100 ग्राम मास। ओके, नाउ H इज नथिंग बट द लेंथ ऑफ स्ट्रिंग, ओके, और हाइट ऑफ द मास M1 फ्रॉम द ग्राउंड, दैट इज 2 pi R into N2। जो H आएगा, कई तरीके हैं आप H को मेजर करने के लिए, 2 pi R into N1 कर लीजिए, और आप स्ट्रिंग को सीधे सीधे स्केल की हेल्प से आप उसको फाइंड आउट कर लीजिए, राइट। दिस इज अगेन L, एंड इन दिस एक्सपेरिमेंट वी हैव 0.929 मीटर इज द लेंथ ऑफ स्ट्रिंग और हाइट फ्रॉम वेयर द मास फॉलन। ओके, नाउ जस्ट अप्लाई दिस फॉर्मूला, ठीक है। I1 इज गिवन बाई, फॉर 100 ग्राम की हम बात कर रहे हैं, ये वैल्यूज आपने पुट कर ली, 2 m इज मास, z इज 9.8, एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, h इज 0.92, एंड पुट ऑल द वैल्यूज, एंड यू वंस यू पुट द वैल्यूज, यू विल गेट द वैल्यू ऑफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज इक्वल टू 0.032 किलोग्राम मीटर स्क्वायर। ओके, प्लीज नोट डेट, यदि आप MKS सिस्टम में कैलकुलेशन कर रहे हैं, जस्ट कन्वर्ट ऑल दी यूनिट्स इन MKS, द मास शुड बी इन किलोग्राम, ओके, 100 ग्राम शुड बी कन्वर्ट इन किलोग्राम 0.1, एंड सिमिलरली आर इज इन सेंटीमीटर, इट शुड बी इन मीटर, इसको भी हम लोग कन्वर्ट कर लेंगे मीटर पे, राइट, जैसे यहाँ पर कर रहे थे, तो आप ये कर सकते हैं। और इसी तरीके से एक रीडिंग्स मैंने आपको बता दी, और अनदर आप चाहें तो सेकेंड मास से आप 150 ग्राम का मास अटैच करके देखिए और कैलकुलेट करके देखिए कितना आ रहा है। M3, इन थर्ड केस वी यूज 200 ग्राम मास, पुट दिस वैल्यू हेयर, ओके, एंड फाइंड आउट ओमेगा 3 करस्पॉन्डिंग टू दिस मास, राइट। हर केस में M1 के लिए ओमेगा 1 एक होगा, M2 के लिए
चेंज हो जाएगा, ओमेगा टू भी चेंज हो जाएगा, ओके। और थर्ड मास के लिए ओमेगा थ्री करस्पॉन्डिंग ओमेगा थ्री भी चेंज हो जाएगा, बट मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपका हर बार कैलकुलेट किया जा सकता है, राइट। और उसका फाइनली जब एम आई वन आई टू आई थ्री आप कैलकुलेट कर लेते हैं, सिंपली इसका मेन निकाल लेते हैं, तीनों को ऐड करके आप 1/3 कर लीजिए, राइट। तो इसी तरीके से आप इसकी फाइल भी बनाएंगे, उसमें ये रीडिंग्स आप चाहें तो लिख लीजिए, और लैब में जब कभी डेमो होगा तो आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं कि बेसिक पर्पस ये है कि आप इसका प्रोसीजर समझ पाएँ कि किस तरीके से किया जा रहा है, राइट। क्या फार्मूला यूज हो रहा है, फार्मूला कहाँ से आया है, अब प्रिकॉशंस वगैरह ये दिए हुए हैं, यू कैन रीड दीज थिंग्स, ओके। कि इसमें बेसिक चीज़ें ये हैं कि मिनिमम पॉसिबल फ्रिक्शन हो व्हील में, जो फ्लाई व्हील है उसमें फ्रिक्शन ज़्यादा होगा तो कम मासेस के साथ वो मूव नहीं कर पाएगा, ओके। और द लेंथ ऑफ स्ट्रिंग शुड बी लेस देन द हाइट ऑफ एक्सल ऑफ द फ्लाई व्हील फ्रॉम द फ्लोर, ठीक है। उसकी थोड़ा आप फ्लोर से हाइट कम रखेंगे सो दैट द मास कैन डिटैच इजिली, क्योंकि आपका लेंथ ज़्यादा हो जाएगी या उसके इक्वल भी होगी तो मास इजिली डिटैच नहीं हो पाएगा, राइट, फ्रॉम द एक्सल, तो आपकी रीडिंग्स नहीं आ पाएंगे। एंड थर्ड, स्ट्रिंग शुड बी थिन एंड शुड बी वाउंड इवनली, राइट। स्ट्रिंग जो है आपका वो थिन होना चाहिए, उसका अपना कोई वेट ना हो, अदरवाइज यदि वो हैवी होगा तो अब उसके वेट का भी जो हम उस पर हैंग कर रहे हैं उस पर इन्फ्लुएंस रहेगा। और द स्टॉपवॉच शुड बी स्टार्टेड जस्ट व्हेन द स्ट्रिंग इज डिटैच्ड, राइट। स्टॉपवॉच आपको कब स्टार्ट करनी है, इट्स वेरी सिंपल, ऑलरेडी डिस्कस हो चुका है, जब आपका मास डिटैच होता है, डिटैच होते ही आप अपना स्टॉपवॉच स्टार्ट कर देंगे, बिकॉज यू हैव टू फाइंड आउट टाइम पीरियड फॉर द एंड टू रोटेशंस, ओके। ये आपका एक्सपेरिमेंट का थोड़ा सेटअप